हेलो दोस्तों, एडवर्ड में आपका स्वागत है। आज हम नेक्स्ट पार्ट लेके आ गए हैं। साइंस जनरल नॉलेज है जो कहीं ना कहीं एग्ज़ाम में आए हुए हैं। तो ज़्यादा देर ना करते हुए, अब खैर ये सेंटेंस हमेशा आपको बोलते हैं। अगर आप तो सब्सक्राइबर हैं, आपने तो कर ही दिया होगा। जो नए सब्सक्राइबर हैं, तो सब्सक्राइब वाला बटन जरूर दबा लीजिए, ठीक है। बेल आइकन जरूर दबाइए जिससे कि नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए, ठीक है। सबसे पहले चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को, ज़्यादा देर ना करते हुए। और कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए कि वीडियो कैसी लगी एंड में जाके, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले है अपना क्वेश्चन है, जब एक पत्थर को चांद की सतह से पृथ्वी पर लाया जाता है तो उसका भार बदल जाता है, परंतु उसका द्रव्यमान नहीं बदलता है। देखिए, भार हमेशा भार बदलता रहता है, हर पॉइंट पर बदलता है, ठीक है, लेकिन द्रव्यमान वही रहता है अपना, ठीक है। नेक्स्ट है, जेट इंजन किसके संरक्षण के सिद्धांत पर कार्य करता है? रेखीय संवेग के संरक्षण के सिद्धांत पर कार्य करता है। नेक्स्ट अपना, चंद्रमा पर वायुमंडल होने का क्या कारण है? इस पर गैस अणुओं का पलायन वेग उसके वर्ग माध्य मूल वेग से कम होता है, ठीक है। नेक्स्ट अपना, वॉशिंग मशीन का कार्य किस सिद्धांत पर कार्य करता है? अपकेंद्रीय, अपकेंद्रण के हिसाब से काम करता है, ठीक है। जब दूध को प्रबल ढंग से मथा जाता है तो उसमें से क्रीम किस कारण से अलग हो जाती है? अपकेंद्रीय बल के कारण से, ठीक है। मैं आपको इस अभिकेंद्र के बारे में थोड़ा सा जानकारी दे दूं। जैसे अपने पास कोई सर्कल है, ठीक है, ये पॉइंट है। अगर पॉइंट से परिधि की ओर कोई चीज़ जा रही है, ठीक है, वो अपकेंद्र होता है, और अंदर आ रही हो तो वो अभिकेंद्र होता है, ठीक है। क्रीम हटती है, किनारों पे जम जाती है, तो मतलब परिधि पे जा रही है तो वो अपकेंद्र हो गया। वॉशिंग मशीन के घुमाती है वो परिधि की तरफ अपना फोर्स लगाती है, ठीक है, तो वो भी अपकेंद्र हो गया, ठीक है। अगर वो अपना जो बिंदु की तरफ आ रहा हो तो वो क्या होता है? जैसे अब साइकिल चलाते हैं अपन, मैं आपको बताता हूँ, तो अपन झुक जाते हैं, तो वो कौन है? अभिकेंद्र बल के कारण झुकते हैं, ठीक है, क्योंकि वो बिंदु की साइड झुकते हैं अपन, ठीक है। तो इस हिसाब से आप उदाहरण के तौर से समझ सकते हैं। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। कोई साइकिल सवार किसी मोड़ से घूमता है तो वह अंदर की ओर झुकता है, ठीक है, क्यों? वो अभिकेंद्र के कारण होता है, ठीक है, ये जरूर ध्यान रखें। नेक्स्ट है, स्वचालित वाहनों में द्रव चालित ब्रेकों का इस्तेमाल वस्तुतः किस नियम का सीधा अनुप्रयोग है? पास्कल के नियम का बिल्कुल इसमें उपयोग होता है, ठीक है। सीढ़ी पर चढ़ने से अधिक ऊर्जा खर्च होती है क्योंकि व्यक्ति जो गुरुत्वाकर्षण बल होता है उसके विरुद्ध कार्य करता है, ठीक है, उसको हटाता है। इस कारण बहुत दिक्कत होती है, ऊर्जा खर्च करनी पड़ती है। जब एक चाल वस्तु की गति दुगनी हो जाती है तो उसकी गतिज ऊर्जा चौगुनी हो जाती है, ठीक है। E बराबर mc², आपने पढ़ा हुआ गतिज ऊर्जा का, ठीक है। नेक्स्ट अपना, डायनेमो परिवर्तित करता है, या शायद हर पार्ट में आ रहा है, यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में करता है, और विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में कौन करता है? विद्युत मोटर करती है, बिल्कुल डेफिनेटली है। सूर्य की ऊर्जा उत्पन्न क्यों होती है? नाभिकीय संलयन होता है, क्योंकि हाइड्रोजन और हीलियम गैस के गैसों का मिश्रण है जो वहाँ पे चलता रहता है। प्रेशर कुकर में खाना कम समय में पकता है क्योंकि अधिक दाब के कारण उबलते पानी का ताप बढ़ जाता है, ठीक है। ये कहीं ना कहीं क्वेश्चंस आए हुए हैं। आप एक बार, ये वन लाइन क्वेश्चन है, एक बार दो बार फेरेंगे तो आपको तुरंत आ जाएंगे, और जैसे ऑप्शंस में आपको अंदाज़ा लग जाएगा और तुरंत आप उसमें आंसर पे टिक कर सकते हैं, अपना टाइम बचा सकते हैं। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। हाइड्रोजन से भरा रबड़ का गुब्बारा वायु में ऊपर जाकर फट जाता है क्योंकि वायुदाब घट जाता है, पता है। आजकल तो गुब्बारों में हीलियम गैस भी बढ़ने लगे हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। उड़ान से पहले हवाई जहाज दौड़ मार्ग पर दौड़ाया जाता है, क्यों? कार्यकारी वायुदाब बढ़ाने के लिए, ठीक है। समतल की अपेक्षा पर्वतों पर सांस लेना क्यों कठिन हो जाता है? क्योंकि ऊंचाई बढ़ने के कारण, ऊंचाई बढ़ते वक्त या ऊंचाई बढ़ने से वायुदाब घट जाता है और ऑक्सीजन की आवश्यकता बढ़ जाती है, ठीक है। नेक्स्ट अपना, वायुदाब मापी की रीडिंग में अचानक गिरावट किस बात का संकेत देती है? कि मौसम तूफानी होगा, ठीक है। अगर वो अचानक गिरावट का आ जाती है, वायुदाब मापी होता है, उसमें अचानक गिरावट आ जाती है, तो वो किसका संकेत है? तूफानी का मतलब मौसम में तूफान जो आ जाएगा। नेक्स्ट है, हम दलदली सड़कों पर क्यों फिसलते हैं? घर्षण की कमी के कारण, ठीक है। साबुन के बुलबुले के अंदर का दाब कैसा होता है? वायुमंडलीय दाब से अधिक होता है, ठीक है, और डेफिनेटली होता है। या प्रैक्टिकली साइंस को समझेंगे तो तुरंत समझ में आ जाएगा, ठीक है। हवाई जहाज़ में फाउंटेन पेन से स्याही बाहर निकल जाती है, क्यों? ऊंचाई बढ़ने से वायुदाब कम हो जाता है, और डेफिनेटली जब वायुदाब कम होगा
तो वहाँ पे कुछ भी वातावरण नहीं होता है तो अपने आप घट जाती है। तो कुछ भी वहाँ पे कोई सा भी बल, दाब या प्रेशर कुछ भी काम नहीं करता है, ठीक है। नेक्स्ट अपना, रेल की पटरी के नीचे लकड़ी का कंक्रीट की चौड़ी पट्टियाँ लगाई जाती हैं। क्यों लगाई जाती हैं? रेलगाड़ी द्वारा लगाया गया दाब कम हो जाता है, अगर ज़्यादा हो जाता है और पटरियाँ नीचे धंस जाएंगी, ठीक है, इस वजह से। अब नेक्स्ट है अपना, एक कटा हुआ हीरा क्यों जगमगाता है? पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण। ये इंपॉर्टेंट है, कई परीक्षाओं में पूछा जाता है, लगभग हर क्वेश्चंस में, मतलब जो अपवर्तनांक, ठीक है, ऐसे अपवर्तन, परावर्तन, पूर्ण आंतरिक परावर्तन, प्रकीर्णन, विवर्तन, जो ऐसे क्वेश्चन है उसमें से एक ऐसे क्वेश्चन हैं जो इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है। ये सूर्य, और नेक्स्ट अपना, सूर्य ग्रहण कब होता है? प्रतिपदा अमावस्या को होता है, ठीक है। और चंद्र ग्रहण कब होता है? पूर्णिमा के दिन होता है, ठीक है। ये दोनों क्वेश्चन छोटे क्वेश्चन हैं, इनको समझ लीजिए। अब जनरली अपन यूज में भी लेते हैं इन चीज़ों को। प्रकाश छोटे छोटे कणों से मिलकर बना होता है, ये किसे कहते हैं? फोटोन, ठीक है। फोटोन है प्रकाश छोटे छोटे कणों के पैकेट्स के रूप में जमीन के ऊपर आते हैं, ठीक है। नेक्स्ट अपना, प्रकाश तरंग किस प्रकार की तरंग है? अनुप्रस्थ तरंग दे रहे हैं, ठीक है। और जो मैं आपको बता दूं, प्रकाश तरंग तो अनुप्रस्थ होती हैं, और जो ध्वनि होती है वो अनुदैर्घ्य होती है, तरंग होती है, ठीक है। प्रकाश वर्ष के विद्युत चुंबकीय स्वरूप की खोज किसने की थी? मैक्सवेल ने करी थी। नेक्स्ट अपना, किसने सर्वप्रथम यह दिखलाया कि प्रकाश तरंगों का विवर्तन होता है? ग्रेमोल्डी ने, ठीक है, ग्रेमोल्डी ने। नेक्स्ट अपना, प्रकाश विकिरण की प्रकृति कैसी होती है? तरंग एवं कण दोनों के समान होती है। नेक्स्ट है, माध्यम के तापमान में वृद्धि के साथ प्रकाश की गति वैसी ही रहती है, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं अपन, प्रकाश का वेग अधिकतम रहता है, किस में रहता है? निर्वात में रहता है, ठीक है। अब नेक्स्ट अपना, इको साउंडिंग का प्रयोग होता है, किस में होता है? समुद्र की गहराई मापने के लिए करते हैं। नेक्स्ट अपना, ध्वनि की तीव्रता को मापने के लिए कौन सी किसका इकाई क्या होती है? डेसिबल होती है। नेक्स्ट है अपना, मेघ गर्जना सुनने पर व्यक्ति अपना मुंह खोलता है, जिससे कि दोनों कानों का कर्णपटल पर वायु के दाब को बराबर करने के लिए करता है, ठीक है। नेक्स्ट अपना, मनुष्यों के लिए मानक ध्वनि स्तर कितनी है? 60 dB, मतलब डेसिबल, ठीक है। और एक नेक्स्ट अपना, एकॉस्टिक विज्ञान क्या है? ध्वनि से संबंधित है, ठीक है। नेक्स्ट है, एक जैव पद्धति जिसमें प्राश्रव्य ध्वनि का उपयोग किया जाता है, ठीक है, सोनोग्राफी में किया जाता है, जो कि जनरली आप अपने करवाई भी कभी ना कभी जरूरी पड़ी भी होगी। डापलर प्रभाव संबंधित है, किससे है? ध्वनि से संबंधित है। नेक्स्ट है अपना, रेडियो का समस्वरण उदाहरण क्या है? अनुनाद, ठीक है। अनुनाद फ्रिक्वेंसी होती रहती है, चलती रहती है, आपको घुमाया भी होगा, कभी घुमा के सेट करना होता है, वही है। नेक्स्ट अपना, सोनार अधिकांशतः प्रयोग में लाया जाता है, 9 संचालकों द्वारा उपयोग में लाया जाता है। नेक्स्ट एंड लास्ट है, स्टेथोस्कोप ध्वनि के किस सिद्धांत पर कार्य करता है? परावर्तन पे, ठीक है। जो अपने हार्ट बीट को मापते हैं स्टेथोस्कोप से, जो कि डॉक्टर के गलों पे आपने देखा हो, गले में लगा के रखते हैं, वो स्टेथोस्कोप कहलाता है, ठीक है। वो किस सिद्धांत पर काम करता है? परावर्तन पे। चलिए, ये पार्ट यहीं पे समाप्त होता है। ये वीडियो कैसी लगी, कैसी नहीं लगी, लाइक कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। जब तक के लिए नमस्कार, मिलते हैं अगली वीडियो में।